अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यूके से हमारे एक डोनर ने AlKhidma के साथ जो है वो ताउन किया और ये मशीन जो है वो उन्होंने डोनेट की। और ये जो मशीन है मेरे साथ मौजूद बहन, इनको जो है वो दी जाएगी। इन्होंने जो है वो बाकायदा सोइंग मशीन का जो है वो कोर्स भी किया हुआ है, डिप्लोमा भी दिया हुआ है। और आज फिर हमने जो है वो यहाँ पे इनका टेस्ट भी दिया। अल्हम्दुलिल्लाह ये उस टेस्ट में जो है वो पास भी हुई और इनको ये AlKhidma की तरफ से जो है वो सर्टिफिकेट जो है वो जारी किया गया। इसके बाद इनको जो है वो हम जो है वो मशीन देंगे। ये भी ऐसे घराने से ताल्लुक़ रखती हैं कि अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो मशीन ख़रीद सके, हालांकि ये सिलाई का काम जानती भी हैं। इनसे इनके घर के बारे में, इनके हालात के बारे में जो है वो पूछने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। जी, कैसी हैं आप? ठीक है। तो क्या करते हैं आपके अब्बू? वो मेरे बाल कटिंग करते हैं। बाल कटिंग करते हैं। तो क्या हालात हैं घर के? क्यों दरख्वास्त दी आपने? दिन भर मजदूरी करते हैं तो अच्छा। सोचा कि कुछ हाथ बटाएं उनका। ठीक है, चलें सही है, अल्लाह आसानियाँ करें आपके लिए। तो कितने बहन भाई हैं आप? हम 4 भाई और 2 बहनें। 2 बहनें, ठीक है। तो ये मशीन हम आपको देंगे। तो जिन्होंने ये मशीन डोनेट की है आप तक पहुंची है, जिनकी वजह से तो उनके लिए आपने बहुत ज़्यादा सारी दुआ करनी है। इंशाल्लाह ज़रूर, अल्लाह पाक उनको और ज़्यादा दे। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया जी, जज़ाकल्लाह। أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت